हे गाइस, अगर आपकी भी बाइक की चैन या फिर चैन स्प्रॉकेट से आवाज आ रही है तो उसे कैसे फिक्स करेंगे अगले 1 मिनट में बताता हूँ। सबसे पहले आपको ध्यान देना है, यहाँ पे जो बोल्ट लगा होता है इसके पास नंबरिंग रहती है। अगर नंबरिंग दोनों साइड सेम नहीं है, सेम मेजरमेंट में टायर नहीं बंधा, इसका मतलब आपकी बाइक का टायर तिरछा बंधा है। और टायर तिरछा बंधा होने की वजह से आपकी बाइक के जो ब्रेक पैड्स है वो भी जल्दी खराब होते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा जो रीजन होता है वो होता है आपकी बाइक का चैन स्प्रॉकेट। चैन स्प्रॉकेट खराब है, कैसे चेक करना है वो भी बता देता हूँ आपको। अगर बाइक की चैन स्प्रॉकेट के तीर काफ़ी साफ, धारदार और नुकीले हो चुके हैं, इसका मतलब आपकी बाइक का चैन स्प्रॉकेट भी खराब हो चुका है, उसको चेंज कराने का समय आ चुका है। और ध्यान ये रखना है कि हर 200 से 250 किलोमीटर बाद आपकी बाइक की जो चैन है उसको ल्यूब करना है या फिर ऑयलिंग करनी है। इतनी बातें ध्यान रखो कि आपकी बाइक की चैन स्प्रॉकेट या फिर चैन से कभी भी कोई भी आवाज़ नहीं आएगी। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।